क्या आप खांसी और बलगम से हो परेशान? तो आज हम बात कर रहे हैं एम्ब्रोडिल सिरप के बारे में, जिसमें मुख्य दवा एम्ब्रोक्सोल 30 mg में प्रेजेंट होता है। बेसिकली इसका काम क्या होता है? ये कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है और खांसी की समस्या से आराम देने में मदद करता है। कुछ साइड इफेक्ट ये शो कर सकता है, जैसे सिर में दर्द होना, मिचली आना, उल्टी आना, चक्कर आना, नींद आने जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ करिएगा। एरिस्टो फार्मास्यूटिकल का ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। एमआरपी की बात करें तो 83 रुपये में नज़दीकी दवा घर पे आपको मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।